तो आज हम लोग आए थे अपने घर से करीबन 55 किलोमीटर दूर, वो भी एक सेंसर लगाने के लिए। तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग आए थे किसी का कंप्लेन में जो कि कूलिंग नहीं हो रहा था। तो इंडोर तो सही सलामत चल रहा था, लेकिन आउटडोर के साइड हम लोग आते हैं तो यहाँ पे देखते हैं तो आउटडोर चल ही नहीं रहा। तो इसको हम लोग खोलने के बाद पता ये चलता है कि अपना आउटडोर का सेंसर ख़राब हो चुका है। तो ये दो सेंसर अपना आउटडोर में लगाने वाले हैं। लगाने के बाद अपना सेंसर यहाँ पे चलना स्टार्ट हो चुका है। तो हम लोग अंदर की साइड चले जाते हैं। अंदर की साइड भी ठंडा स्टार्ट हो गया है। तो ये सब काम ख़त्म करने के बाद हम निकल जाते हैं अपने घर की तरफ। तो आज का वीडियो को यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं इसी तरह एक और वीडियो के साथ।